देख पा रहे हैं कि अभी हम आ गए हैं बटुक शिला और यहाँ देख सकते हैं वो है सामने शिला, वहीं से जाके दर्शन कराते हैं आपको। और ये है नदी। कौन उधर से जाइए उधर। हमारे यहाँ यही कांड हो गया था यहाँ, तो तुम दर्शन कम करो, लेकिन बच्चों को ज्यादा हमारे अगर सब लोग कितने हैं क्या है ऐसा काला पानी। भगवान राम अपने जीवन काल में एक बार स्वयं जंगल में फूल लाए, किला में बैठ करके भगवान गजरा बनाया, माता का श्रृंगार, तभी इंद्र का लड़का जयन कौवा का रूप बनाया और भगवान की परीक्षा लेने के लिए माता के पैर में जब खून बहने लगा, भगवान एक तिनके का बाण मारा, कौवा तीनों लोक में भागा, लेकिन काहुन बैठन कहा न होगी और राग राम राम के दुश्मन को खोल दिया। तब नारद देखा विकल जयंता और लाग गया कोमल ही का। नारद जी ने कहा कि तू पुनः भगवान राम के पास जा, बाकी संसार में कोई नहीं बचेगा। तब दोबारा आया, माफी मांगा, भगवान एक आंख खोल देते हैं, बेटा आज भी कौवा एक आंख खोल कौवा। अब आपका 1 मिनट टाइम और लूंगा, जो इधर देखिए भगवान का बायां पैर है, दाहिने पैर का घुटना है, ये दाहिने पैर का अंगूठा है। जब घुटना टेक करके भगवान ने कौवा को बांधा, यहाँ राम बैठे, यहाँ माता जानकी है। भगवान ये माता जानकी का पैर है, ऐसा लोग मेरे पहले से बताया। 1 मिनट पीछे लखन गिरा, ऊपर मंदिर। लेकिन बेटा अब आप एक निगाह ध्यान से देखें, न डर है, न कोई लूट है, न कोई जबरदस्ती, क्योंकि बहुत लोग डरते रहते। जो ये 5 कलर का झंडा जहाँ पर आती है के कारण, बेटा यहाँ के बड़े महाराज साल में एक बार, यानी कार्तिक दीपावली के 3 दिन पहले, 3 दिन बाद, यानी 5 दिन महाविष्णु यज्ञ जानते हैं, उसी में थोड़ा बहुत 51 रुपये, 101 रुपये यज्ञ में डाल देते हैं, लेकिन कोई बंधन, कोई जबरदस्ती नहीं। मर्जी और आत्मा कहे दान कर सकते हैं, क्योंकि अंत में केवल एक दान ही जाता है। और नहीं मर्जी, डरिए नहीं, घबराइए नहीं, बेटा इन लाल चिन्हों को बचा करके प्रेम पूर्वक परिक्रमा 2 बार लगा करके जा सकते हैं। 1 मिनट परिक्रमा 2 बार जरूरी है, दान करो चाहे। आपको ये भी बता दूं कि भक्तों 51 और 101 रुपए का दान इसलिए लिया जाता है कि यज्ञ में, तीर्थ में एक साधु ब्राह्मण का भोजन हो, लेकिन हमारे यहाँ किसी की आत्मा दुखा करके 1 पैसा नहीं दिया जाता। परिक्रमा तब होगा जब सब लोग खड़े हो। आप चिंता नहीं करिए, आप कोई लूट नहीं, भाई करना करो, आगे बढ़ो। अब बहुत पैसा वाले आओ, तुम्हारे भाई के पैसा वाले बहुत आओ बेटा। उसको देना है, वो देता या परिक्रमा करता है। कोई कुल लेके आया है ना कोई कुल लेके जाए। जैसा कि दोस्तों आपने देखा और सुना कि यहाँ पर जो है पंडित जी बताए कि भगवान राम यहाँ बैठे थे और जो है क्या कहते हैं सीता मैया बैठी थी और उन्होंने बढ़िया श्रृंगार किया था। वो जैसे कि आपको बताया उन्होंने वैसा ही था यहाँ पर। और वैसे जैसे बता रहे हैं वैसे पूरे चित्रकूट में ऐसा पत्थर नहीं जैसा पत्थर यहाँ पर आपने देखा। तो आइएगा ज़रूर, जब आप यहाँ पर आते हैं पूरे चारों धाम कीजिएगा। सो थैंक यू दोस्तों, ये वीडियो यहीं से एंड होता है।